टिल नाउ वी हैव टॉक्ड अ लॉट अबाउट फीड। अब बात करते हैं घर की खुराक की, जिसमें सबसे मेन चीज आती है रोटी। यस, यू हैव लिसनड अबाउट रोटी, जो कि एक ऐसी चीज है जो आपके एनिमल्स को स्ट्रेंथ, पावर और एक बेटर इम्यून सिस्टम प्रोवाइड करती है। यू कैन सी माई चिक्स एंजॉय अ लॉट ईटिंग रोटी, बट मेक श्योर कि जो रोटी के पीसेज हैं वो छोटे छोटे हो और इसको आप थोड़ा सा सूखा गीला कर ले। द मेन रीजन इज दैट कि अगर खुश्क रोटी जानवरों को डाली जाए, it can cause severe choking which may lead to death. As summers are coming, so in my next video, we shall discuss about the precautions that must be taken.